Assalamualaikum. Welcome to my channel Sumi's Silver Spoon, where it's always a festival of flavors. आप सभी लोगों ने मटन या फिर चिकन सूप तो बहुत बार ही बनाया होगा, बट ट्रस्ट मी, सर्दियों के मौसम में फिश सूप इज द बेस्ट फॉर कफ एंड कोल्ड सिम्टम्स। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जस्ट क्लिक ऑन दैट सब्सक्राइब बटन नाउ। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं सुपर यम्मी फिश सूप। इसके लिए वीडियो को एंड तक देखें। फिश सूप के लिए आप कोई भी फिश यूज कर सकते हैं, बट ट्राई एंड यूज स्मॉल फिश फॉर अ बेटर टेस्ट। मैंने हलवा यानी पॉम्फ्रेट यूज किया है। मच्छी को अच्छे से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लें। जितनी छोटी पीस उतना ज़्यादा स्वाद। तो ट्राई एंड कट इट एज स्मॉल एज यू कैन। इवन द हेड पीस शुड बी वेरी स्मॉल। साथ ही अनियंस यानी प्याज को भी फाइन चॉप करके रेडी कर लें। एक हैवी बॉटम सॉस पैन में 1 टीस्पून ऑयल डालें। उसमें क्रश्ड गार्लिक और प्याज डालें। अनियन और गार्लिक को डाल के अच्छे से सौते कर लें। कोई भी सूप में मैक्सिमम फ्लेवर्स के लिए इंग्रेडिएंट्स का कैरामलाइज होना बहुत ज़रूरी है। एंड इसके लिए अनियंस, गार्लिक्स या शाइव्स, कोई भी हमारे प्रोटीन मटन या फिश है उसे छोटे छोटे पीसेस में कट करना बहुत ज़रूरी है। नाउ वंस हमारे अनियंस ट्रांसलूसेंट हो जाए, तो इसमें 2 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करके 1 से 2 मिनट तक अच्छे से सौते कर लें। Now goes in our chopped fish inside the pot. फिश को हल्के ब्राउन होने तक पकाएं। फिश को अच्छे से तब तक भुनें जब तक हर पीस में हर एंगल से थोड़ा हल्का ब्राउन कलर ना आ जाए। मच्छी को अच्छे से भुनने से ही उसका फ्लेवर, जो फिशी फ्लेवर है, वो ब्रॉथ में सीप इन होगा। फिर थोड़ा धनिया ऐड करें और रोस्ट कर लें। सीजनिंग के लिए 1/2 टीस्पून जीरा पाउडर, पेपर टू टेस्ट एंड सॉल्ट टू टेस्ट डालें और मिक्स कर लें। टॉस द पैन वेरी वेल ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। कवर करके थोड़ी देर कुक होने दें। आफ्टर अ फ्यू सेकेंड्स इसमें हस्बे ज़रूरत पानी और हल्दी ½ टीस्पून डाल के 4 से 5 मिनट तक बॉईल होने दें। जब आपको लगे कि सूप में फिश का फ्लेवर 100% एक्सट्रैक्ट हो गया है एंड यू कैन स्मेल द फिश थ्रू द सूप, तब फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा।
मज़ेदार स्टीमिंग हॉट फिश सूप का लुफ्त उठाएं। आप चाहे तो शाइव्स और लेमन जूस से भी गार्निश कर सकते हैं। एंड वोला, इट टेस्ट जस्ट डिवाइन। यू जस्ट हैव टू ट्राई दिस। Do follow me on Instagram for more such amazing recipes. Like, comment, and share this video as much as you can. Watch my other videos as well. Stay connected, stay healthy. Thanks for watching. This is Sumi signing off. Bye bye. Take care.